हेलो दोस्तों, डीएल पहाड़ी ब्लॉग्स में आप सभी का स्वागत। तो जैसे कि दोस्तों कल से हमारे यहाँ पे सुबह से लेकर शाम तक रुक रुक के बारिश हो रही थी, तो जिसके कारण दोस्तों हमारे पहाड़ों में देखिए, इन पहाड़ियों पे देखिए हल्की फुल्की बर्फबारी भी हुई है कल। ये देखिए रात को कुछ ऐसी, और इस साइड भी देखिए कुछ इस प्रकार से ये हल्की फुल्की बारिश हुई है। और आज देखिए चारों ओर का ये खूबसूरत मौसम कुछ इस प्रकार से देखने को मिल रहा है। और सामने भी देखिए इस समय हल्के फुल्के बादल लगे हुए हैं।